हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हो आप सब? सो टाइम हो गया है, 7:45 बज रहे हैं। यहाँ पे सब्जी बन गई है ग्वार आलू की। बस अभी यहाँ पे आटा निकाल लिया है, आटा लगाती हूँ, रोटी और पराठा बनाती हूँ। मैडम को देखूँ आज स्कूल के नाश्ते में वगैरह क्या देती हूँ। और सिद्धार्थ को रात को मैंने वो वाला पान लगाया था, पान का पत्ता। थोड़ी देर तो वो अच्छे से सोया, लेकिन कुछ 2 घंटे के बाद में उसको अनकंफर्टेबल उससे फील होने लगा, तो फिर मुझे वो निकालना पड़ा। जो मैंने दुपट्टा रैप करके मैंने रखा था वो भी मुझे वापस से उसका रिमूव करना पड़ा, फिर जाके वो अच्छे से थोड़ी देर वापस से सोया। लेकिन खांसी की वजह से जो उसको डिस्टर्बेंस हो रहा था वो तो हो ही रहा था। लेकिन अभी एक टाइम में तो पता नहीं चल रहा है वो पान के पत्ते का कितना असर होगा। आज रात को फिर एक बार, नहीं तो फिर दोपहर को एक बार मैं लगा के फिर ट्राई करूँगी। तो रात को मैंने वही किया था, गैस पे सेक के थोड़ा सा बाम लगा के एक साइड पे, और एक इधर रख दिया था, एक पीठ पे रख दिया था, और ऊपर से फुल स्लीव के कपड़े और ऊपर से दुपट्टा मैंने रैप कर दिया था। तो बस अभी किया तो एक बार किया, अभी एक बार और आज करते हैं। कल भी पूरा दिन दवाई दी है, आज भी दवाई देते हैं और देखते हैं कितना उसको फ़ायदा होता है। तो बस चलो अभी फटाफट रोटियां बना लूँ, फिर मैडम को स्कूल के लिए आज रेडी भी करना है। आज एक हफ्ते के बाद में मैडम स्कूल जाएगी, पता नहीं क्या रिएक्शन रहेगा मैडम का। एक हफ्ते क्या मतलब कि गए सैटरडे से उसको छुट्टी हुई थी, बस फ्राइडे को लास्ट जो इन्होंने जन्माष्टमी वगैरह सेलिब्रेट किया था बस। उसके बाद में सैटरडे संडे वो, और दूसरा ये सैटरडे संडे भी गया, मतलब एक हफ्ते से भी ऊपर गया, 10 दिन हो गए। तो चलो अभी देखते हैं, फटाफट रोटियां बनाऊँ। सो गाइस टाइम हो गया है 9:30, यहाँ पे किचन का काम हो गया खत्म। सिद्धू की भी नीनी हो गई, तो बस अभी चाय नाश्ता हमारा बाकी है, क्योंकि बीच में दोनों बच्चे उड़ गए। तो मैं तो अपना काम में लगी और इसको इसके पापा लेके गए थे ऊपर छत पे धूप खिलवाने के लिए। मैंने रिद्धि को खिलाया पिलाया। अभी मैडम का शावर वगैरह भी हो गया है, रेडी हो रही है स्कूल के लिए बस। तभी उसको थोड़ी देर में मैं छोड़ के आऊँ, चाय नाश्ता कर लेते हैं। गुज्जी गुज्जी चित्तू उठ गया है, ऊपर धूप में गया, फिर अभी अच्छी खासी धूप खा के आया है। अभी क्या करना है चिद्दू? हाय चिद्दू बाबू, अभी क्या करेंगे? दादू। क्या दादू? दादू। हाँ चल रहे हैं, चलो स्कूल चलते हैं। दादू मंदिर उधर बैठे, स्कूल में बैठे हैं दादू। दादू पार्टी, सबके दादू आए हैं, देखना तू। इसलिए तो बोलता हूँ तुम ये लिपिट मत लगाओ। रिद्धि सुलाएगी भैया को? आप सुलाओगे तो रोएगा। आज कहाँ चलोगे? स्कूल? स्कूल अला? चलो भाई चलो। तो चलिए अभी मैडम को छोड़ के आऊँ। स्कूल नहीं जाना है? अभी नहीं तो कभी? 2 बजे? हाँ 2 बजे जाएगी रिद्धू स्कूल अभी भाई। चलो बाय कर दो सबको। हाँ हाँ बुआ के पास। A few moments later. सो गाइस टाइम हो गया 11:30, मेरा तो शावर वगैरह हो गया। सिद्धार्थ को अभी जस्ट अभी मैं सुला रही हूँ। और एक और नई चीज़ की पीछे आप देख रहे हो वो मास्क लटका हुआ पड़ा है, नेबुलाइज़र मशीन पड़ा है, तो ये हमने सिद्धार्थ को दिया नेबुलाइज़र। तो ये दवाई वगैरह लेकर आए, जो भी देनी थी उसमें नेबुलाइज़र में डाल के, तो उसको वो सेक भी दिया है मास्क से। अभी पूरा तोड़ लगा रहेंगे, ठीक हो जाए फिर सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो अभी तक ये भी ऑफिस इसीलिए नहीं गए हैं, तो दवाई वगैरह लेकर आए, बस अभी थोड़ी देर में जाएंगे ये भी ऑफिस के लिए। अभी महाराज को चेंज वेंज करके अभी सुला रही हूँ, फिर वही 12:30 बजे रिद्धि का टाइम हो जाएगा स्कूल से लाने का। 1 hour later. सो गाइस टाइम हो गया 12:22। चलो अभी जा रही हूँ मैं रिद्धू को लेने के लिए। सही टाइम पे उठ गया महाराज सुसु करके, नहीं तो मुझे ऐसा था, नहीं तो इसकी बुआ को बुला के इधर बैठा के फिर मेरे को जाना पड़ता। लेकिन उठ गया दीदी के टाइम पे। दीदी को लेके आऊँ स्कूल से? थोड़ा नेबुलाइज़र वगैरह दिया था तो थोड़ा आराम आया होगा, इसलिए उसको नींद अच्छी आ गई। तो चलिए अभी इसको दादी को दे दूँ, फटाफट दीदी को लेके आऊँ। चिद्दू मूड में तो बिल्कुल नहीं आ रहा है। चलो दीदी आ गई। चिद्दू चिद्दू खुश हो गया दीदी के आते ही। दीदी आ गई। रिद्धू
आज स्कूल में मजा आई? खोल के दूं? पहले बताओ, आज स्कूल में मजा आई? बहुत मजा आई। क्या करवाया है स्कूल में आज? हाँ, अच्छा, बैट बॉल। हाँ, नहीं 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 करवाया। दीदी झूठ बोल रही है। क्या करवाया चिट्टू? आपको पता है दीदी को आज स्कूल में क्या करवाया? पहले बाबू कपड़े तो चेंज करो, आके ही पकड़ लिया डब्बा। अरे ये भैया को दिया था नेबुलाइजर, तभी इसका पापा बोल के क्या वो मशीन भी यहाँ से हटा देना, नहीं तो ये मैडम आके मशीन भी पकड़ लेगी। सिद्धू, क्या चाहिए? बैग चाहिए दीदी का? लो। ये नहीं, ये आपका नहीं है, मशीन का बेटा, आप छोड़ दो। आप कपड़े चेंज करो पहले। चलो देखो, नाश्ता करके आए। भूख नहीं लगी है? भैया राधे राधे कर रहे। देखो, राधे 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 कृष्ण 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 राधे राधे। चुप चुप, घूम नहीं करना। हाँ बाबू, मशीन का है, एक ही निकालो। मशीन का है बेटा, नहीं निकालो ना। सिद्धू, आप क्या कर रहे हो दीदी के बैग के साथ? कुछ नहीं कर रहे हो, झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो बाबू। ये रुमाल दीदी का। गुड्डी गुड्डी। मैडम बनाना भी खा के आई, केक भी खा के आई। एक बनाना डाल के दिया था, एक केक डाल के दिया था। दो। रितु, ये क्यों निकाल रहे हो? क्या करना है आपको? दीदी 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 क्या करवाया स्कूल में? और क्या करवाया वो तो बताओ पहले। हाँ रितु, बंद हो गया तो पहले आप मेरे को बताओ। नहीं बताओगे स्कूल में क्या क्या करवाया? सिद्धू बाबू, आपको भी भूख लगी है अभी? छन्ना बाबू, रिद्धि बाबू, रिद्धि बाबू। बजाइस, ढोल बजाइस ने मता टाक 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 देख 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 देख। तू भाग के खेला ना बेटा, तू इन्हें के छटे ना, भाग भाग के खेल। तो गुड्डू गुड्डू गुड्डू, बाहर क्यों निकालना है? तो ये खाने वाला थोड़ी है। मशीन का अंदर मशीन पड़ी है, देख के आओ, जाओ अंदर, बेड पे पड़ी है मशीन, अंदर वाले पलंग पे पड़ी है। अरे ऐसी मशीन का है बेटा, ये इसका नहीं है, खाने वाली चीज नहीं है ये। ये जो मास्क वाली नहीं देते थे मशीन, वो है। हाँ, वो अंदर पड़ी है। ये खाने की चीज नहीं है, इधर नहीं रखना, नहीं तो भैया मुंह में डाल देगा। ये ढोलक बजा रहा है, ढोलक बजाओ। टिक्की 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 डिंग, टिक्की टिक्की डिक्की डिंग, टिक्की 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 टिक्की। करो, राधे राधे करो, राधे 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 राधे। आप कैसे करते हो राधे राधे? और नहीं, पहले बताओ राधे राधे कैसे करते हैं? नहीं, राधे राधे करके दिखाओ। सिद्धू, राधे राधे करके दिखाओ दीदी को। राधे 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 राधे। रितु भैया को बोलो राधे राधे करो। राधे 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 कृष्ण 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 राधे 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 राधे। देख रहा है भैया, देख रहा है रितु भैया, देख रहा है। ये रहा, पीछे गया, पीछे। सिद्धू, ये क्या है? छोड़ो रिद्धू, सब नहीं निकालना है।
गुटी गुटी दे रे तू आने सब दे में बॉक्स में विझा दे ते न तो पप्पा मारी नहीं मां पप्पा के फोन थी करा दे पप्पा के फोन गया तो बोलते दे छिते तो कदा सब खपई भाई तो सब खपई खान राधे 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 दो इधर दो A few moments later. सुबह इस टाइम हो गया है 3:15। मम्मी आए थे तो मम्मी बना रहे हैं सिद्धार्थ के लिए काढ़ा यहाँ पर। चलो चाय वाय बनाते हैं। दोनों बच्चे फिलहाल सो हुए हैं। सिद्धार्थ ने वही कभी भी झूले में खांसते खांसते वॉमिट करके पूरा दूध भी निकाल दिया है। सुनी रहे 1 hour later. चलो रिद्धू बाबा नानी को छोड़ने जा रही है ना। किधर जा रहे हो रिद्धू? नानी के घर। ठीक है चलिए जी पप्पू को भी रेडी कर दिया है रिद्धू भी रेडी है। अभी बस मम्मी को थोड़ा सा सिर्फ छकड़ा स्टैंड तक छोड़ के आती हूँ उसको दादी को देख के रिद्धू को लेके जाऊंगी साथ में। चलिए मम्मी को तो ऑटो में बैठा कर आई तो बस अभी यहाँ पे बना रही हूँ कॉफ़ी। आज इनको चाय नहीं पीनी आज इनको कॉफ़ी पीने की इच्छा है तो बस 2 शीशे पड़े थे छोटे वाले कॉफ़ी के वो बना दिए हैं। अब इस मैडम चले तो ये सब कुछ सामान मेरा फैला हुआ पड़ा है। थोड़ा सा डीमार्ट से भी राशन वगैरह मंगवाया। ये गए थे डीमार्ट तो थोड़ा सा लेके आए तो वही ऑर्गेनाइज करके रख रही थी। रिद्धू गिर जाओगे रिद्धू तो बस इनको देख के फिर मैं रिद्धू को छोड़ के आऊँ मामा के पास थोड़ी देर फिर मैं आके खाना वाना बना लूँ। किधर चलना है अभी आपको? नानू। क्यों नानू के पास क्या करना है? साड़ी पहननी है। कौन पहनाएगा? नानू। नानू पहनाएंगे। चल जल्दी करो चलो आ जाओ। ठीक है मैं जा रही हूँ बाय। हाँ वो टूट गया क्या करूँ बताओ अभी। नवा लगाना है नया लगाना है। हाँ लगा देंगे चलो। हाँ A few moments later. सो फिलहाल टाइम हो गया है 6:30 और यहाँ पे बाहर बैठ के छील ली थी लहसुन। ये बनाना है सिद्धार्थ के लिए वो तेल तो सरसों के तेल में लहसुन और अजवाइन डाल के उसके लिए तेल बनाऊंगी जिससे रात को उसको मालिश करूंगी। अभी कुछ तो उसका काम कर जाए इतने सारे कर रहे हैं प्रयत्न उसका कफ ठीक करने का क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो रही है। वो जैसे खांसी करता है उसकी आँखों में से भी पानी आ जाता है तो वही कोशिश करूँगी जल्द से जल्द उसका ठीक कर सकूँ। तो मम्मी ने काढ़ा भी बना के गई है थोड़ा सा पिलाया 1 चम्मच जितना फिर ज़्यादा नहीं पिया उसने तो फिर अभी वो भी रखा हुआ वो भी पिलाऊंगी। अभी उठेगा तभी तो फिलहाल ये वाला मैं बना के रखती हूँ तेल। ये जब सोएगा तभी वो पान के पत्ते पे भी लगा के इधर रख दूँगी छाती पे और पैर के तलों पर और जो जहाँ पर भी मसाज वगैरह करनी है इसकी वो भी मैं कर दूँगी। तो चलो मैं जाके पहले तेल बना लेती हूँ। तो यहाँ पे ले लिए मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल एकदम थोड़ा सा ही लिए खाली 1 टाइम जितना ही लूँगी। फ्रेश बनाऊँगी फ्रेश ही यूज़ करूँगी हर बार तो इसलिए थोड़ा सा ये गर्म हो जाए। और यहाँ पे मैंने लहसुन को कूट लिया है थोड़ा सा और ये लिए मैंने अजवाइन। अभी इसको मैंने एक डब्बी में मैंने छान लिया है। सो बस अभी गर्म है इसमें तो अभी मैं ढक दूंगी ताकि इसकी खुशबू बाहर ना निकले। सो बस फाइनली तेल बन गया और यहाँ पे मेरा खाना भी बन चुका है। तो यहाँ पे बनाई है मैंने बेसन की कड़ी तो चावल बनाने बाकी है वो थोड़ी देर के बाद में बनाऊंगी। रायता वगैरह बन गया वो रख दिया है फ्रिज में। तो फिलहाल टाइम हुआ है 6:30-7 बजे के करीब चावल वगैरह बनाऊंगी। तो चलिए अभी ये तैयारी कर दी है। इधर मास्क में मैंने दवाई डाल दी है। सिद्धार्थ भी बैठा है टीवी चालू कर दी है इसका माइंड डाइवर्ट करने के लिए ताकि रोए थोड़ा सा कम। तब इसको पहले नेबुलाइजर दे देते हैं एक बारी। A few moments later.
अरे कितना बजी भाई पकड़ी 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 मत चली ले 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 गिलाई हो अरे बने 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 डुके रो बोले डुके दो मत ना मत ना नो हां ला ला मत मत ए कुछ न लगे बोले बस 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 लकी पहुंचा दी पान लकड़ी पहुंच दिया तू बस हेलो लाइस लाइस हां सी बोल बजा सो गैस टाइम हो गया 9 बज गए हैं, खाना वगैरह हो गया। तो चलिए भी आज का व्लॉग यहीं तक। कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना, अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।